हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका आज के ब्लॉग में। सोता हुआ बाबू और नज़ारों का मजा लेती हुई टिंची से मिलते हुए बच्चों को खाना पैक करा करके हम आ जाते हैं नीचे। लाल परी को निकाल करके जल्दी से उसमें खाना रख करके पहुंच जाते हैं अपनी स्नो वाइट सेना के पास, जहां आज हमसे मिलने के लिए गोरे लाल भाई आए थे। उसके बाद लीना सेना को खाना दे दिया जाता है। लीना सेना को खाना दे करके पप्पू चमेली कल्लू को खाना दे करके आ जाते हैं हम छुटकी और उसके बच्चों के पास। छुटकी और उसके बच्चों को भोजन करा के उनकी सेना को बाहर भोजन दे करके आ जाते हैं भूरी टीम के पास। भूरी टीम का खाना कंप्लीट करवा करके पार्क वाली सेना की सेवा कर ली जाती है दोस्तों। पार्क वाली सेना खाना खत्म करते ही हम आ जाते हैं कालू टीम के पास। कालू टीम को खाना दे करके हम निकल लेते हैं घर के लिए। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।